आज लाए हम सूखी मूंग की दाल रेसिपी, एकदम गाढ़ी गाढ़ी सूखी दाल। हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आज हम लेकर आए हैं धुली मूंग की दाल की सूखी दाल, एकदम सूखी। इसको केवल हम नमक डालकर उबालेंगे, कम पानी रखकर। और इसको हमने अच्छे से 2-3 बार धोकर और आधा घंटे के लिए भिगो दिया था। तो आप ये देखिए अच्छे से खूब फूल गई है। तो इसको बस एक सीटी में ही ये हो जाएगी, नहीं तो 2 लगाएंगे बस। तो अब उबाल लेंगे बिल्कुल कम पानी डाल। ये दाल हमने इस कटोरी से आधी कटोरी लिया है, छोटी सी कटोरी है बस, और फूल कर इतनी हो गई है। और हम बस इतना ही पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। अब इसको कुकर में डाल देते हैं, सीटी लगाएंगे। मीडियम आँच को मीडियम रखेंगे बस। 2 सीटी आ चुकी है हमारी। इसको बंद। इसमें हम डाल देंगे अपना देसी घी, जो हमने 1-1.5 चम्मच लिया है। तो पहले डालेंगे हम लाल सूखी मिर्च, इनको भून लेंगे अच्छे से। जीरा, हींग, और जीरा भुन गया, हींग भुन गया। इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा अपना हल्दी, ये लाल मिर्ची पाउडर, और ये धनिया पाउडर। हल्का सा पानी डाल के हम इसको भून लेंगे। हल्का सा पानी डालेंगे बिल्कुल, और इसको चला के भून लेंगे। हम इसमें डाल देंगे अपना ये गरम मसाला। हम मिला देंगे दाल, और इसको हम चला देंगे। सूखी डालेंगे, चम्मच की सहायता से हल्के हाथ से हमें ऊपर नीचे कर देना है बस। तो निकाल देते हैं हम दाल को अपनी को।